असलाम लेकूम वीवर्स कैसे हैं आप सब दुआ है आप सब से एदमन पुर्सकोन और खुश रहें मैं आप सब की बहुत शुकर गुजार हूँ कि आप लोगोने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला आज की वीडियो में मैं आपके लिए प्लेइन सिल्क की ड्रेसिंग आइडियास लेकर आई हूँ आपको प्लेइन सिल्क में काफी सारे डिजाइन मिल जाएंगे अगर आप फैब्रिक की डिजाइन ही करना चाहते हैं आप कुर्ता स्लाई करना चाहती है, गौन स्टाइल में स्लाई करवाना चाहती है, शौर्ट फ्रॉक रिकना चाहती है या फिर लॉंग फ्रॉक. आपको प्लेन सील्क में हर तरहां की आइडियास मिल जाएंगे. आप दो पत्ता साथ सेम भी रख सकती है, अगर आप चाहें तो कंट्रास भी कर सकती है, इसके लावा अगर आप चाहें तो ट्रॉजर कंट्रास भी कर सकती है, जामा वार का ट्रॉजर भी बनवा सकती है, सेम कलर में भी बनवाया जा सकता है, इसके लावा अगर आप चाहें तो प्लेइन ड्रेस रखिए इसके साथ आप अच्छी सी शॉल भी मैच कर सकती हैं वीडियो को पूरा देखिए इस वीडियो में आपको काफी जुनीक आइडियास मिल जाएंगे जाएंगे का लाएंगे का लोड़ी नाइड़ इसके साथ इसके साथ फारा देखिए अच्छी जाएंगे कि ये ड्रेस्पी काफी यूनिक है अगर आप देखें तो इसके दुपट्टे पर इम्पराइडिया इशाट आपको प्लेई नजर आएगी सिर्फ दामर पर हलकी सी डिजाइनिंग है अगर आप नोट करें तो प्लेई सिल्ट पर आपको ज्यादा हैवी डिजाइनिंग नजर नहीं आएगी सिंपल सी डिजाइनिंग है चाहे आप दुपटे पर करवाएं चाहे आप शर्ट पर करवाएं अगर आप शर्ट प्लेइन रखना चाहती है तो प्लेइन रखिए आप सिर्फ बाजों पर भी अम्रॉइडरी करवा सकती है या फिर सिर्फ तुपटे पर भी अमरॉइडरी या फिर लेसिस लगा सकती है अमरॉइडरी या फिर लेसिस के लावा अगर आप चाहे तो गोटा पटी वर्क भी किया जा सकता है प्लेन सिल्क पर गोटा पटी वर्क भी काफी अट्रेक्टिव लगता है इसके लावा आप mirror work भी कर सकती है यह आपके taste पर depend करता है कि आपको किस तरह का काम पसंद है अगर आपको heavy work पसंद है तो आप heavy work भी करवा सकती है आप इस तरह से pulse भी लगा सकती है अगर आप देखें यह थोड़ा heavy work इस frog पर छोटे pulse कर यूज़ करके बहुत ही प्यारी designing की plain silk के हवाले से आई होप आच की वीडियो आपको ज़रूर पसंद देगी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल ज़रूर सबस्क्राइब कीजिए साथ यह बल आइकन को बिलास में टच कर दीजिए ताकि हर वीडियो का notification आपको टाइमली मिलता है और ड्रेस डिजाइनिंग के हवाले से आपको नियूर फ्रेश आइडियास मिलते रहें